मीका भहुष्वक्ता की पुस्तक अध्याए छे जो बात यहोवा कहता है उसे सुनो कि उठकर पहाडों के सामने वादविवाद कर और टीले भी तेरी सुनने पाए हे पहाडों और हे पुत्वी की अटलनेव यहोवा का वादविवाद सुनो क्योंकि यहोवा का अपनी प्रजा के साथ मुकदमा है और वह इसरायल से वादविवाद करता है हे मेरी प्रजा मैंने तेरा क्या किया और क्या करके तुझे उक्ता दिया है मेरे विरुद्ध साक्षी दे मैं तो तुझे मिस्र देश से निकाले आया और दासतों के घहर में से तुझे छुड़ा लाया और तेरी अगुवाई करने को मुसा, हारुन और मर्यम को भेज दिया। है मेरी प्रजा स्मरण कर कि मौअब के राजा बालाक ने तेरे विरुद्ध कौन सी युक्ति की और बोर के पुत्र बिलाम ने उसको क्या सम्मति दी और शित्तिम से गिलगाल तक की बातों का स्मरण कर जिससे तू यहवा के धर्म के काम समझ सके। मैं क्या लेकर यहवा के सनमुख आओ और उपर रहने वाले परमश्वर के सामने जुकू। क्या मैं होमबली के लिए एक-एक वर्ष के बच्वडे लेकर उसके सनमुख आओ। क्या यहवा हजारों मेंडों से वा तेल की लाख नदियों से प्रसन होगा। क्या मैं अपने अपरात के प्रायश्चित्त में अपने पहला उठेको वा अपने पाप के बदले में अपने जन्मायों हुए किसी को दू। हे मनुश्य वह तुझे बता चुका है कि अच्छा क्या है और यहवा तुझसे इसको छोड़ और क्य चाहता है कि तु नयाय से काम करे और खुरूपा से प्रिति रखे और अपने परमिश्वर के संग-संग नम्रता से चले। यहवा इस नगर को पुकारता है और बुध्धी तेरे नाम का भय मारेगी। राजदंड की और जो उसे देने वाला है उसकी बात सुनो। क्या अब इस तक दुष्ट के घर में दुष्टता से पाया हुआ धन और छोटा एपा गुरूनित नहीं है। क्या मैं कपट का तराज जू और घटपड के बठखरों की थैली लेकर पवित्र ठर सकता हूँ। यहां के धनवान लोग उपद्रों का काम देखा करते हैं और यहां के रहने वाले जूट बोलते हैं और उनके मुह से छलकी बाते निकलती हैं। इस कारण मैं तुझे मारते मारते बहुत ही घायल करता और तेरे पापो के कारण तुझको हुजार डालता हूँ। तुखाएगा परन्तु तुरुपतन होगा तेरा पेट जलता ही रहेगा और लुटवा दूँगा तुबोएगा परन्तु लवेगा नहीं। तु जलपाई का तेल निकालेगा परन्तु लगाने न पाएगा और दाख रौन देंगा परन्तु दाख मधु पेने न पाएगा। क्योंकि वे उम्री की विधियों पर और अहाप के गहाने के सब लोग काम पर चलते हैं और उनकी युक्तियों के अलुसार तुम चलते हो इसलिए मैं तुझे उजाड़ दूँगा और इस नगर के रहने वालों पर ताली बजाओंगा और तुम मेरी पजा की नामधराई सहोगे।